अगर गाइस चाहिए हो पाँच अच्छे होंगे तो भाई हमको नामा भी देना था, मेहनत हम नहीं भी थे क्योंकि घास बहुत हो गया किराए से माफी एक की तो हो गई थी पर घास नहीं पीता था। उसके आप वीडियो देख सकते थे नीचे जाके, तो एक भाई का कमेंट आया था फ्रूट के 436, तो हमने बात मानी। आप भी कमेंट करो, आपका भी नाम आएगा। बिना देरी करके वीडियो को करते हैं चालू। आगे मिलते हैं आपको कोई मार के। भाई ज़्यादा घास की है नहीं, इसलिए कोई को हमने थोड़ी लगा रखी है, पूरी तो लगाएंगे।